अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत हो, आफियत से होंगे। तो भैया पहले टी20 मैच में बुरी खबर सामने आ चुकी है कि पहले टी20 मैच में बारिश हो रही है। 12 ओवर का खेल इख्तिताम हो चुका है और पाकिस्तान टीम ने 88 रन बनाया 3 विकेटों के नुकसान पर। तो भैया वीडियो को मजीद डिस्कस करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी जरूर किया करें। तो भैया पाकिस्तान के लिए बुरी खबर आ गई है। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के बैट्समैन बेहतरीन और ज़बरदस्त किस्म की बैटिंग कर रहे हैं। मासवाए फ़खर जमान और हारिस सोहेल के फ़खर जमान और हारिस सोहेल जल्द आउट हो गए, लेकिन बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, आसिफ अली क्रीज पर मौजूद है, जिन्होंने बेहतरीन और ज़बरदस्त किस्म की बैटिंग का मुजाहरा किया है। अगर बाबर आजम के स्कोर की बात की तो बाबर आजम ने 43 रन किए, 29 बॉलों का सामना किया, जिसमें एक चौका और 4 चौके और 1 छक्का लगाया। 148 का स्ट्राइक रेट था। जबकि फ़खर जमान पहली गेंद पर आउट हो गया। हारिस सोहेल ने 4 रन बनाए, 6 बॉलों का सामना किया, जिसमें 1 चौका लगाया। 66 का इनका स्ट्राइक रेट था। उसके बाद मोहम्मद रिजवान ने क्या ज़बरदस्त किस्म की इनिंग खेली। उन्होंने 31 रन किए, 33 बॉलों का सामना किया, जिनमें 6 चौके और 1 बुलंदो वाला छक्का भी शामिल था। इनके 93 का स्ट्राइक रेट है। उसके बाद आसिफ अली की बात की तो आसिफ अली ने 10 रन किए हैं, 7 बॉलों का सामना किया, जिसमें कोई चौका नहीं और 1 छक्का लगाया है। 142 का इनका स्ट्राइक रेट है। तो भैया पाकिस्तानी क्रिकेट टीम इस वक्त मजबूत पोजीशन पर है। अगर पाकिस्तान टीम यहाँ पर 160 से 180 रन के दरमियान लगा देती है तो पाकिस्तानी क्रिकेट टीम आसानी के साथ इस मैच में फतह हासिल कर सकती है। तो भैया उम्मीद कर रहे हैं कि बारिश जल्दी ही रुक जाएगी। ज़्यादा तेज़ बारिश नहीं है। अगर बारिश जल्दी ही रुक गई तो मैच के ओवर्स कम नहीं किए जाएंगे। अलबत्ता अगर बारिश जल्द ना रुकी तो मैच के ओवर्स की तादाद कम कर दी जाएगी। तो भैया आपके एतबार से क्या पाकिस्तानी क्रिकेट टीम यहाँ से मैच जीत सकती है या नहीं? अपनी राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में कीजिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।